is your best contestant in Big... I have no favorites, guys. I've been very, very clear. Yeah, oh, by the way, I had to tell you guys something. So the day we went, I think for the song launch, yeah, for... No, not for the launch, for the promotions of Ranjana, we were in Big Boss, and we were asked on stage that who do you think will go into the finals and who's doing well. So Pri, I don't remember. I think Pri took a couple of names and I took 4 names, which I feel... I mean... I can be wrong, but I feel would be in top 4. So it was Siddharth, Asim, Shehnaz and Paras. And I don't know, it was edited and again, as I always say. And only the Asim's part was shown. He's playing well and rest of them are equally playing well. But for me, yeah, it's Sid, Asim, Shehnaz and Paras. I see them in top 4. So I've taken 4 names, by the way. And I don't know why did they only show me taking Asim's name and Preet as well. And for that matter, even Salman. Well, that I don't know what channel is up to and what they are looking at. But yeah, for me, it's these 4 and they're really doing well. They're playing well. Jesse B, Jo Bhi Karke, they're playing well. Say my name. Okay. Baki, you never know. Kuch bhi ho sakta hai Big Boss mein. But yes, I watched the show. I have not seen it. Like, it's been a week. I haven't really followed up with the show because I was not here. And I didn't want to watch it there. So yeah, it's been a week, I think. Yeah, so I'll have to catch up to all the episodes. Whenever I get time, I'll do it. I have to rush for dubbing after this live chat is over. I'm starting my dubbing from today for Hat. Ranjana is so nice. Thank you so much, Akshata. Boss kyun biased hai? I don't know. Ask the makers if you find it as biased. I only watch it from the entertainment point of view and I just want to feel entertained. Sometimes I get irritated when there are a lot of fights, but I think that is part and parcel of the show, of that reality come edited version of Big Boss. So yeah, I mean, that's okay. I just watch it from that perspective that I just have to get entertained and then I forget about it. Somebody will win, somebody will lose. It doesn't matter, guys. Trust me. Itna seriously nahi lene ka ye sab. Just support your contestants and forget it. Just try and vote for them as much as you can and forget it. Koi jeetega, koi ek to jeetega. To why so much hatred for each other, so much of trolling and all that, whatever happens. I wouldn't want to participate in all this and I wouldn't want anybody else to do it. Somebody will win, somebody will lose. But trust me, it's about your journey after the show. It's not about those 3 months, 3.5, 4 months, the extended version of Big Boss, maybe 4.5 months. Your journey starts post the show is. I mean, post the show, yeah, once the show is over. So look forward to that. Keep supporting your favorite after the show. And trust me, your perspective changes once you're out. I'm talking about you guys. I'm not talking about myself. Perspectives change when that very particular contestant is out. Either it's me or anybody else from that show. So just vote for them from the entertainment point of view. That how much do you feel you're getting entertained when you watch that certain contestant in the Big Boss show? Do you feel good? Do you feel entertained? Whether they fight, they laugh, they crack jokes or do whatever. Aur us hisab se voting kariye apne apne favorites ko. That's all. Okay,
मैं उनके बारे में तो इतना मतलब क्योंकि अभी वो जस्ट वाइल्ड कार्ड में गए हैं, बट मैं कहना चाहूँगी बिग बॉस इस बार बहुत एंटरटेनिंग है एंड आई एम बिग फैन ऑफ सिद्धार्थ शुक्ला, उसके लिए ही मैं देखती हूँ आई कैन से, एंड ऑल्सो शहनाज. शुरू शुरू में तो बहुत ज़्यादा अच्छी थी और लेकिन अभी कुछ टाइम से थोड़ी अलग जा रही है, फिर कुछ मतलब एवरी डे उसका चेंज हो रहा है, बट सिद्धार्थ शुक्ला इज़ ऑसम एंड आई एम लविंग हिम. उसके जो स्टैंड्स होते हैं, उसके जो क्लियर बातें एंड बहुत अच्छे से वो जो भी बोलता है, किसी के बारे में बिचिंग नहीं करता है, जो भी बोलता है मुँह पे बोलता है, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है. ऑल द बेस्ट टू ऑल द कंटेस्टेंट्स. जैसे कि आप सब लोग जानते हैं मेरी कोई टिप्पणी नहीं रहती है किसी कंटेस्टेंट्स पे, बिकॉज यू नो हाउ बिग बॉस इज. सो आई विश देम ऑल द बेस्ट एंड एवरी वन इज डूइंग वेरी वेल. या बट इफ इज देयर आई डोंट अंडरस्टैंड दिस, इफ इज देयर तो मेकर्स ने कुछ सोच के ही उनको अंदर लिया होगा ना. सो हु आर वी टू जज एंड डिसाइड कि कौन डिजर्विंग है और कौन डिजर्विंग नहीं. अगर आप घर के अंदर हैं तो आप डिजर्विंग है, दैट्स इट. एज फार एज सबका पॉइंट ऑफ व्यू इज कंसर्न्ड, एवरीवन हैज़ द राइट टू रिएक्ट. जिनको जो जैसा कंटेस्टेंट लगे वो उस तरह से रिएक्ट करते हैं और करते हैं, एवरीबडी डज. आई चूज नॉट टू रिएक्ट. सो सबकी अपनी अपनी मर्जी है. थैंक यू. आई एम नॉट फॉलोइंग बिग बॉस. नहीं मतलब कभी इतना रेगुलरली ऐसे फॉलो नहीं किया मैंने. आई नो रश्मि एंड आई नो दैट शी इज़ इन बिग बॉस, सो या शी इज़ अ वेरी नाइस पर्सन, आई नो हर, बट आई हैवंट सीन बिग बॉस सो आई कांट रियली कमेंट एनी थिंग ऑन लाइक अबाउट एनी बडी, बट शी इज़ अ वेरी नाइस पर्सन दैट आई नो. तो बिग बॉस की बात करना ज़रूरी है यहाँ पे, यहाँ पे जी बोलिए. देखो हर साल बिग बॉस जब भी आता है मैं बहुत एक्साइटेड रहती हूँ, मेरा फेवरेट शो है ये. मैं बहुत बड़ी फ़ैन हूँ इस शो की और क्योंकि मैं अंदर भी रह चुकी हूँ तो मैं बहुत अच्छी तरह से रिलेट कर पाती हूँ. तो इस साल शुरुआत में काफ़ी ठंडा था एंटरटेनमेंट पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से. बहुत ही लड़ाई झगड़ा, बहुत ही हाथापाई, बहुत ही अग्रेशन हो रहा था. उन सारे एक्टर्स को ऐसे देखकर जिन्हें हम पर्सनली जानते हैं, जिन्हें जनता जानती है, जिनके इतने फॉलोअर्स हैं, उनको ऐसे देखकर बहुत दुख हो रहा था और बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था. लड़ रहे हैं वो, हाथापाई कर रहे थे. अब ये तो हमें पता नहीं ना कि वो सीक्रेट रूम में गए हैं या फिर वो अपने घर के रूम में चले गए हैं, ये हमें पता नहीं, हमें पता चलेगा. और मुझे ऐसा लगता है कि अगर सीक्रेट रूम में गए होते तो अब तक पता चल जाता. सीक्रेट रूम वालों को इतना ज़्यादा सीक्रेट नहीं रखा जाता तो तब अच्छा नहीं लग रहा था. अब मुझे ऐसा लग रहा है कि क्योंकि जो नए कंटेस्टेंट आए हैं थोड़ा एंटरटेनिंग हो गया है. शहनाज थी पहले सिर्फ, अब जो हिंदुस्तानी भाव है वो मुझे एंटरटेनिंग लग रहे हैं. वो जब आए थे तब भी मुझे लग रहा था कि बहुत मज़ा आएगा और आ रहा है. सो मैं उम्मीद करती हूँ कि थोड़ा सा बढ़िया रहेगा, सिर्फ लड़ाई झगड़े नहीं होंगे, थोड़ा सा एंटरटेनमेंट भी रहेगा क्योंकि सिर्फ लड़ाई किसी को नहीं मज़ा आता. मैं हंसते हंसते गिर गई थी इस लाइन पे. हालांकि मैं इस बात से नहीं अग्री करती कि जहाँ वजन वहाँ भजन, आरती नहीं करती, ये कोई और करता था, लेकिन आरती नहीं करती. अगर आरती करती होती तो उसका ये स्टेटस नहीं होता. हालांकि बची हुई है, अब कैप्टन भी बन गई, ऐसा होता तो इतने लोग आरती को नॉमिनेट नहीं करते ये कह के कि वो लायक नहीं है शो में रहने के. वो तो बिग बॉस की गेम ऐसी चल गई कि वो कैप्टन बन गई, लेकिन इस बात से मैं थोड़ा अग्री नहीं. हालांकि लाइन बहुत बढ़िया है लेकिन आरती के लिए ये नहीं है ऐसा मुझे लगता है. थैंक यू सो मच, बाय बाय. मैं तो बहुत खुश हूँ आरती के लिए और मैंने उसको कई बार मैसेज भी भेजे. मैं ज़्यादा जा नहीं पाता हूँ, मैं सिर्फ छोड़ने गया था,
क्योंकि मैं सोनी पे हूँ तो मैं ज़्यादा कलर्स पे जा नहीं सकता हूँ। ये तो मेरा मन बड़ा करता है कि मैं जाऊँ। भाई दूज के दिन मेरा बड़ा दिल था कि मैं अंदर जाके आरती से मिलता, लेकिन मुझे सोनी की से परमिशंस नहीं है, तो मैं हम उसको बड़ा मिस कर रहे हैं। मैं उसके लिए पोस्ट भी किया था अभी भाई दूज के दिन के, मैं आरती को बहुत मिस कर रहा हूँ और मैं ये भी विश नहीं कर सकता कि जल्दी बाहर आ जाए। थोड़ा बहुत मैं कोशिश करता हूँ। हम लोग अपने भी शोज़ ज़्यादा नहीं फॉलो कर पाते क्योंकि अभी हम लोग बैक टू बैक शूटिंग्स कर रहे हैं। सैटरडे संडे टेलीकास्ट है और अभी कपिल का भी छोटू आने वाला है, तो अभी हमारी शूटिंग ज़्यादा जोर शोर में चल रही है। वेरी एक्साइटेड फॉर कपिल्स बेबी ऑल्सो। टफ फाइट, एक तो ना बिग बॉस के घर में ना खुद से एक बहुत बड़ी फाइट होती है। एक तो सबसे पहले खुद को ही आप संभाल लो, बाकी इधर आप कोई भरोसा नहीं है। कोई जो सिंपल सा भी निकल कर आता है ना तो वो बाद में कुछ भी कर सकता है, तो यू नेवर नो। तो मैं पर्टिकुलर एक आदमी का नाम या लड़की का नाम नहीं ले सकता कि ये पर्टिकुलर टफ फाइट देगी। अगर अंदर से ऑफर आए कि आपको क्या